हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बलराम और आज आपको दिखाने जा रहा हूं कि आप कैसे अपने ही घर में बिना खर्च के ही कैसे एक वाटर हीटर तैयार कर सकते हैं या फिर गीज़र तैयार कर सकते हैं और अपने सर्दी में पानी गर्म कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए, आपको इसके लिए ज़रूरत होगी 3 चीज़ों की। एक तो आपको चाहिए इलेक्ट्रिसिटी, जिससे आपको कनेक्ट करना है इसको गर्म करने के लिए। दूसरा चाहिए आपको केबल, जिससे आप पानी को गर्म करेंगे। और तीसरा है टब, जिसमें पानी होगा। तो दोस्तों आप किसी भी तरह से पानी कर सकते हैं, छोटे या बड़े बर्तन में, लेकिन वो बर्तन प्लास्टिक से होना चाहिए। तो दोस्तों चलिए, सबसे पहले यहाँ पे आप इसमें बोर्ड में इसे कनेक्ट कर दें और स्विच ऑन कर दें। दोस्तों जैसे मैं यहाँ से स्विच ऑन कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने स्विच ऑन कर देता हूँ मैं जैसे। ये दोस्तों मैंने स्विच ऑन कर दिया है। अब देखिए दोस्तों, ये यहाँ से इस लीड को मैंने डायरेक्ट सीधा टब में डाला हुआ है। ये देखिए, तो इस किस तरह से ये पानी, ये देखिए दोस्तों, ये पानी गर्म हो रहा है। इससे कुछ भी नहीं किया है मैंने दोस्तों, सिर्फ 2 वायर हैं जिनको थोड़ा दूर दूर रखा है और बस इसे गर्म कर रहा हूँ मैं। ये दोनों वायर सिर्फ पानी में डाले हुए मैंने, और इसी से ऑटोमेटिक गर्म हो रहा है। दोस्तों आप बड़े टब में भी इसे गर्म कर सकते हैं। आपको चाहिए, आप इसकी सिर्फ नंगे वायर की जगह आप इसको वायर के दोनों सिरों को किसी बड़े स्टील से बड़े स्टील यानी 2 लोहे के टुकड़ों को बांधकर उसमें डाल सकते हैं, जिससे तेज़ी से पानी गर्म होगा। तो दोस्तों आप इसे घर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैं बता देता हूँ, अभी थोड़ी देर में ये उकलने लगेगा ये पानी। ये देखिए दोस्तों, ये पानी गर्म हो रहा है। तो दोस्तों आप इसे घर में भी यूज कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये एक रिस्क है, इसमें आपके करंट भी लग सकता है। तो दोस्तों इसे आप प्रयोग करके ना देखें, ये आपके लिए हानिकारक हो सकता है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको पसंद आया हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स।